हेलो दोस्तों, मेरा नाम श्याम है। आज हम बात करते हैं डेल लैपटॉप की सर्विस के बारे में, वारंटी के बारे में। जिसमें आपको दिख रहा होगा सामने एक लैपटॉप ओपन हुआ है। ये वीडियो मैंने स्लो मोशन पे बनाई है। इसमें इस लैपटॉप में मदरबोर्ड की समस्या आई थी, जिसका कंप्लेन मैंने शुक्रवार को किया था और ये सोमवार को डेल की तरफ से इंजीनियर भाई साहब आ गए हैं। शनिवार और रविवार छुट्टी रहती है, इस कारण ये दूसरे दिन नहीं आ पाए और वर्किंग टाइम सोमवार को ये आ गए हमारे पास सुबह ही। तो इसका मदरबोर्ड चेंज कर दिया है और अब इसको पैनल को ये बांधने वाले हैं। इसमें ये गेमिंग लैपटॉप है, डेल का G15 5530 मॉडल नंबर लैपटॉप है और इसमें थोड़ी मदरबोर्ड की समस्या होने के कारण इसको खोला गया है। इसमें देख सकते हैं डबल फ़ैन है, बड़ी सी बैटरी है। अगर आपको लैपटॉप लेना है तो आप अगर सर्विस अच्छी चाह रहे हैं, लाइफ टाइम अच्छी चाह रहे हैं, तो डेल का लैपटॉप ज़रूर लें, क्योंकि डेल के लैपटॉप में सर्विस और लाइफ टाइम बहुत अच्छे होते हैं। थोड़े महंगे होते हैं सारे कंपनियों से, क्योंकि इसके फ़ीचर्स और सर्विस वगैरह बहुत अच्छी होती है। हालांकि डेल के लैपटॉप में कभी समस्या नहीं आती, लेकिन अगर आ भी जाती है तो डेल की तरफ से इसको जल्दी से जल्दी सही किया जाता है। अगर आप लैपटॉप लेना चाह रहे हैं तो एक बार डेल का लैपटॉप लेकर ज़रूर देखें। और ये लैपटॉप है G5530। इसमें आप स्ट्रीमिंग, वीडियो स्ट्रीमिंग, गेमिंग, यूट्यूब एडिटिंग, वीडियो एडिटिंग और ऑफिशियल कोई भी काम इस लैपटॉप से कर सकते हैं या किसी भी डेल के लैपटॉप से